साल 1997 को दुनिया के सबसे बड़े और गहरे प्रशांत महासागर में जब नोआ के साइंटिस्ट अंडर वाटर वॉल्केनिक एक्टिविटी को सुनने की कोशिश कर रहे थे, तब उन्होंने एक बड़ी ही तेज, पावरफुल लेकिन अजीब सी आवाज़ सुनी जो पहले कभी नहीं सुनी गई थी। इस साउंड को ब्लूप नाम दिया गया। आप भी सुनिए वो साउंड। ये एक अल्ट्रा लो फ्रिक्वेंसी हाई एल्टीट्यूड साउंड था जिसके सोर्स का कुछ पता नहीं था। नोआ के साइंटिस्ट इस साउंड के सोर्स का पता लगाने के लिए बड़े ही एक्साइटेड थे, लेकिन क्योंकि अभी तक 95% सी अनएक्सप्लोर्ड था, इसीलिए इस साउंड को लेकर के कई थ्योरीज आई। क्या है ये ब्लूप साउंड? क्या ये किसी अंडर वाटर नेवल एक्सरसाइज से आया था, या किसी बड़ी स्क्विड या व्हेल से आया था, या फिर ये किसी अननोन सी क्रिएचर की आवाज़? साल 2012 में इन सभी अटकलों का अंत हुआ जब नोआ के साइंटिस्ट ने बताया कि ये साउंड एक आइसक्वेक यानी एक बहुत बड़े आइसबर्ग के अंटार्कटिक ग्लेशियर से टूटकर अलग होने से आया था। साल दर साल ऐसे आइसक्वेक्स की घटनाएं बढ़ती जा रही हैं और इसका सबसे बड़ा कारण है ग्लोबल वार्मिंग।